बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नुमान कम्बो और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नुमान कम्बो व्लॉग्स। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बिल्कुल थोड़ी इन्वेस्ट के अंदर एक बहुत ही ज़बरदस्त कारोबार बताने वाले हैं। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल नुमान कम्बो व्लॉग सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आइंदा भी आप तक इस तरह की वीडियोस पहुंचती रहें। तो दोस्तों, बिल्कुल थोड़ी इन्वेस्ट के अंदर मैं आपको जो कारोबार बताने वाला हूं शायद आपके माइंड के अंदर आ ही गया हो। तो अगर आपके पास छोटी इन्वेस्ट है 3 से 3.5 4 लाख तक, मतलब 3 लाख से लेकर 4 लाख तक की अगर आपके पास इन्वेस्ट है तो आपने जो छोटी बकरियां होती हैं, मादी नर आपने बकरे नहीं खरीदने, आपने मादी बकरी खरीद लेनी है। वो तकरीबन आपको 22 से 25 हज़ार रुपये के अंदर मिलेगी। तो 4 लाख के अंदर आपने 15 बकरियां खरीद लेनी है और एक उनके अंदर आपने ब्रीडर छोड़ देना है। और वो छोटी बकरियां होंगी, उनके चारे का खर्चा बिल्कुल कम होगा और उसके अलावा उनको किसी किस्म की फीड खिलाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ना ही आपने उनको कुर्बानी के ऊपर लगाना है और ना ही आपने उनसे दूध हासिल करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा दूध दें, कोई उनको फीड देना शुरू कर दें या कोई बंडा वगैरह या कोई किसी किस्म की। आपने उनको बिल्कुल भी कुछ नहीं देना, सिर्फ चारे के ऊपर आपने उनको छोड़ देना है। तो एक अदद उनके अंदर ब्रीडर होगा। वो तकरीबन 3 माह के बाद वो प्रेग्नेंट होना शुरू हो जाएंगी। जब उनके अंदर एक ब्रीडर होगा तो ज़ाहिर बात है वो जल्दी से जल्दी जो है ना प्रेगनेंसी की तरफ आना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि ब्रीडर होने की वजह से। अगर आप उनके अंदर ब्रीडर नहीं छोड़ते तो फिर वो ज़्यादा टाइम भी ले सकती हैं। तो एक अदद जो आपने उनके अंदर ब्रीडर छोड़ना है, सबसे ख़ास बात यह है कि वो बड़ा होना चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, लेकिन जो आप छोटी बकरियां खरीदेंगे उनसे कुछ बड़ा होना चाहिए। उनकी हम उम्र नहीं होना चाहिए, कम से कम 2 या 4 दांत होना चाहिए। 4 दांत से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 2 दांत से कम नहीं होना चाहिए। तो वो 3 माह के बाद प्रेग्नेंट होना शुरू हो जाएंगी और उसके बाद 6 माह का दौरानिया है। 6 माह और 3 माह, ये 9 माह के बाद वो जो है ना बच्चे देना शुरू हो जाएंगी। आपने मक्खी चीनी बकरियां खरीदनी है, अच्छी नस्ल की बकरियां खरीदनी है, यानी कि आम जो लोकल है वो नहीं खरीदनी। आम लोकल जो बकरी होती है उसके बच्चा जो जब पैदा होता है और वो दूध पीने के बाद जब वो काफ़ी बड़ा हो जाता है तो उसकी उतनी डिमांड नहीं होती जितनी अच्छी नस्ल की बकरी के बच्चे की होती है। तो आपने अच्छी नस्ल की बकरी लेनी है और ब्रीडर भी अच्छी नस्ल का ही लेना है जो उनके साथ मिलता जुलता हो। तो 9 माह के बाद जो तकरीबन ये 15 बकरियां होंगी, कुछ बकरियां एक एक बच्चा देंगी और कुछ बकरियां दो दो बच्चे देंगी। चलो सारी की सारी एक एक बच्चा भी दें तो 15 बच्चे हो जाएंगे। 15 बच्चों को आपने, अक्सर लोग इस तरह करते हैं कि बच्चों को आधा दूध देने के बाद आधा दूध जो है ना वो निकाल के वो सेल कर देते हैं या अपने इस्तेमाल में कर लेते हैं। ज़्यादातर हमने लोग देखे वो सेल कर देते हैं, जिसकी वजह से बच्चे कमज़ोर होना हो जाते हैं। तो अगर वही दूध सेल ना करें, बच्चों को, बकरी के बच्चों को दे दें, तो वो जो आप दूध सेल करके पैसे कमाते हैं और उसके अलावा आप बच्चे को पिलाते हैं तो बच्चा ज़्यादा बड़ा हो के उससे ज़्यादा आपको फ़ायदा हो सकता है। ये एक दिल को समझाने वाली बात है। अक्सर लोग कहते हैं कि आधा दे के आधा सेल कर लेते हैं दूध। तो आपने बिल्कुल इस तरह नहीं करना, सारे का सारा दूध बच्चे को पिलाना है और बच्चे को आपने उसके साथ छोड़ देना है। जब उसका दिल चाहे पीता रहे, यानी कि दिन में 10 बार पिए या 5 बार पिए, रोकना नहीं है। तो तकरीबन 6 माह के बाद आपने उनको जो है ना बच्चे आपने सेल करने शुरू कर देने और जो बच्चा सारे का सारा दूध पिएगा वो तकरीबन 6 माह के बाद 35 से 40 हज़ार रुपये का सेल होगा। अगर वो अच्छी नस्ल का हुआ तो लाजमी सेल होगा। तो ये थोड़े से पैसों के अंदर, थोड़ी सी इन्वेस्ट के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त कारोबार है। और ये मैं आपको एक फ़र्ज़ी तौर पे नहीं बता रहा, अल्हम्दुलिल्लाह हमने स्टार्ट के अंदर सबसे पहले यही काम शुरू किया था और अब तो ये काम छोड़ दिया। हमने बछड़े रखे हुए हैं और इसके अलावा कटड़े पालते हैं। तो स्टार्ट के अंदर हमने, जब हमारे पास थोड़े पैसे थे, थोड़ी इन्वेस्ट थी, तो यही काम किया था। तो मैं दोस्त अहबाब को मशवरा दूंगा जिनके पास थोड़ी इन्वेस्ट है। अक्सर मैंने देखे हैं लोग, उनके पास थोड़े पैसे होते हैं, वो बड़ा कारोबार करना शुरू कर देते हैं और वो पैसे भी ख़त्म हो जाते हैं। आपने अगर छोटी इन्वेस्ट है तो छोटा कारोबार करना है।
तो थोड़े पैसों के अंदर ये कारोबार करें, ज़बरदस्त किस्म का कारोबार है। और मैं उम्मीद करूँगा मेरे व्यूवर्स को ये मेरी वीडियो और ये जो आपको कारोबार बताया ये बिल्कुल पसंद आया होगा।